हेलो दोस्तों, कैसे आप सब। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं हमारे पास एक गाड़ी आई हुई है। इस गाड़ी में स्टार्टिंग की प्रॉब्लम है। ये गाड़ी सेल्फ मारने टाइम सिर्फ कट कट की आवाज़ आ रही है। तो इसका जो बच्चा स्विच होता है, ये बच्चा स्विच जो है ख़राब हो चुका है। तो चलिए हम बच्चा स्विच नया फिटिंग करने वाले हैं। आप लोग बने रहिएगा वीडियो में एंड तक। अगर आप लोग के पास भी कभी ऐसा प्रॉब्लम आए तो आप भी सबसे पहले जो है बच्चा स्विच चेक करें। और ये देख सकते हैं हमारा ये बच्चा स्विच है, पियाजो का ओरिजिनल है। और हम ओरिजिनली लगाते, कोई भी सामान रहता है हम पियाजो का यूज़ करते हैं। और ये देख सकते हैं आप लोग, रिले हमारा फिटिंग हो चुका है। और इसमें 3 वायर होते हैं, एक चाबी से आई हुई है, दूसरा बैटरी से, और तीसरा जो वायर हमारा है वो स्टार्टर का है। ये देख सकते हैं आप लोग, ये बीच का जो है ये स्टार्टर के लिए है। तो ओके दोस्तों, बने रहेगा वीडियो में एंड तक। आप लोग ये देख सकते हैं हमारा रिले फिटिंग हो चुका है। और इसमें एक बात है, ये गाड़ी बाहर से आई हुई है हमारे पास। इसमें जो है बाहर का मैकेनिक जो था वो स्टार्टर बदली कर दिया है, तो भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ। तो फिर हमारे पास गाड़ी आई तो हम जो है इसका प्रॉब्लम सॉल्व किए और इसका जो बच्चा स्विच है, बच्चा स्विच बदल के